साल 1953 जब उस गांव में पैर रखा तो हमें एहसास नहीं था कि हम अपनी सबसे भयानक यादों के साए में जीने जा रहे हैं। मैं सिर्फ 15 साल का था जब पापा के ट्रांसफर के कारण हमें उस अनजान गांव में बसना पड़ा। वहां के लोगों की खामोशी, अजीब अजीब नजरें और वीरान गलियां, सब कुछ डरावना था। एक शाम स्कूल से लौटते वक्त आसमान पर गहरे काले बादलों का साया छा गया। तेज हवाओं के बीच बारिश शुरू हुई, लेकिन यह बारिश अलग थी, ठंडी और घुटन से भरी। तभी मेरा दोस्त नितिन अचानक दौड़ता हुआ आया। उसकी आंखें डरी हुई थीं। उसने फुसफुसाते हुए कहा, इस बारिश में भीगना मत। अगर कोई छाते वाला तुम्हें बुलाए तो उसकी तरफ मत जाना, वो तुम्हें मार डालेगा। उसकी बात सुनकर मैं हंस पड़ा। मुझे लगा वह मजाक कर रहा है, पर जब मैंने बारिश के पानी को अपनी हथेली पर देखा तो मेरी सांसें थम गईं। पानी नहीं, वह खून था, गाढ़ा लाल खून। डर और घबराहट के बीच मैंने दूर किसी को देखा। वह एक छाते वाला था, पर उसकी चाल किसी इंसान जैसी नहीं थी। मैंने मदद के लिए चिल्लाया, लेकिन वह छाते वाला मेरी ओर बढ़ने लगा। जैसे जैसे वह पास आया, मैंने देखा कि उसकी आंखें गहरी काली थीं और उसके हाथों में चाकू था जो खून से लथपथ था। उसके पंजे जानवरों जैसे थे। बिजली की तेज चमक के साथ वह अचानक गायब हो गया। मैंने राहत की सांस ली ही थी कि पास की दुकान पर खड़ा एक आदमी चिल्लाने लगा। मैं दौड़कर उसकी ओर बढ़ा, लेकिन फिर वही छाते वाला प्रकट हुआ। उसने उस दुकानदार पर झपट्टा मारा। मैं डर से छिप गया और देखा कि दुकानदार का शरीर धीरे धीरे सूख रहा था, मानो उसका खून किसी ने निचोड़ लिया हो। उसकी चीखें मेरे कानों में गूंज रही थीं। छाते वाले ने उसे घसीटते हुए जंगल में खींच लिया। अगले दिन जब मैंने नितिन के घर जाकर यह सब बताया तो उसकी दादी ने जो कहा, उससे मेरी रूह कांप उठी। वह बोली, नितिन अब इस दुनिया में नहीं है। कई साल पहले वह भी इसी खूनी बारिश का शिकार हो चुका है। उन्होंने बताया कि यह गांव 150 साल पहले एक तांत्रिक के श्राप से शापित हो गया था। उसने एक नरभक्षी भेड़िया तांत्रिक शक्ति के साथ भेजा था। यह बारिश उसी की पहचान है। जो भी इस बारिश में फंसता है, उसका खून उसी भेड़िया मानव की शक्ति को बढ़ाने के लिए चुरा लिया जाता है। उस रात हम गांव छोड़ने का फैसला कर चुके थे, पर वह खूनी बारिश आज भी मेरी यादों में किसी डरावने सपने की तरह बसी हुई है। हर बार जब बारिश की पहली बूंद गिरती है, मेरी रूह कांप उठती है।